टू माई चैनल इकराम ए टू जी। अस्सलाम वालेकुम, मैं इकरामुल्लाह आपसे मुखातब हूँ और आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल इकराम ए टू जी पर। आज के वीडियो का मौजू है खांसी का घरेलू आसान व कम खर्च इलाज, कफ इट्स ट्रीटमेंट विद होम रेमेडी। हल्दी घर पे पिसवाई हो या किसी अच्छे पंसार से 20-25 ग्राम खरीद लें। हल्दी कुदरत का अनमोल तोहफा है, कुदरती एंटीबायोटिक भी है। खांसी से निपटने के लिए 3 ग्राम हल्दी 1 गिलास नीम गर्म दूध में हल्दी को मिक्स करके रात सोने से कबल नोश फरमाएं। हल्दी वाला दूध जिस्मानी दर्द को भी दूर करता है। खांसी में इसे इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। हल्दी एंटीवायरल, एंटीसोजिश, एंटीबैक्टीरिया, मैदे के जख्म यानी अल्सर, बल्कि हमारे जिस्म में कोई भी इन्फेक्शन हो इसे ख़त्म करने में अहम किरदार अदा करती है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने प्यारों में शेयर कीजिएगा ताकि उनमें से भी किसी का फ़ायदा हो सके। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आइंदा वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।